कातिल भारतीय सिरप मासूम बच्चों की जिंदगियां निगलने लगा। अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया के बाद उज्बेकिस्तान में भी भारतीय सिरप पीने से 18 बच्चे जाँ बहक हो गए। मुकामी मीडिया के मुताबिक उज्बेकिस्तान की वजारत सेहत ने भारतीय कंपनी के बनाए गए सिरप से बच्चों की हलाकतों की तस्दीक करते हुए कहा, फार्मास्यूटिकल कंपनी मारिवन बायोटेक की तैयार करदा सिरप और गोलियां बच्चों की अमवात का सबब बनी। भारतीय कंपनी की तैयार करदा दवा इस्तेमाल करने से बच्चों को सांस की तकलीफ के बाइस अस्पताल मुंतकिल किया गया था। वाज़ेह रहे कि इससे पहले 3 माह कबल अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया में भी भारतीय दवा से 66 बच्चे हलाक हो गए थे, जिसके बाद आलमी इदारा सेहत ने